वाओ, ये देखो कांची, और ये देखो हमारा कलेक्टिंग बास्केट। वाओ, ये सब देखो। अरे इतना सारा एनिमल। तो चलो एक एक करके हेल्प करते हैं। सबसे पहले बेबी को। ओही, अरे ओह, ये देखो गिर गया नीचे। अरे ओके, इसको उठाते हैं। और उसके बाद ये देखो मंकी को हेल्प करते हैं। ये देखो मंकी को एक बार, अरे वाह, ये गिर गया। और फ्रॉग को देखो, फ्रॉग अच्छे तरीके से लैंड हो पाया। उसके बाद काऊ को देखो, ओ काऊ भी हो गया। ये देखो, ये क्या, एलिफेंट। ओके, 1 2, हो ये देखो रेबिट, व्हाइट कलर में बहुत शानदार लग रहा है। तो चलो इसको हेल्प करते। वाओ, और ये देखो डायनासोर। ओके, इसको भी करते हैं। 1 2 3 गो। वाह, ओ नो नो नो, ये देखो नीचे गिर गया। ओके, इसको हेल्प करना पड़ेगा, उठाना पड़ेगा। ये देखो सारा देखो। ओके, ये देखो रेबिट, 1 2 3 गो, जाओ जाओ। ये देखो फ्रॉग भी जा रहा है, बेबी डांस करेगा, काऊ भी जाओ। और इधर देखो मंकी, और ये देखो एलिफेंट, ये देखो डायनासोर। वाह हो, बहुत मजा आ रहा है ना। तो इधर देखो, वाह ट्रक, वेरी नाइस। तो इसको वहां रखते हैं। और उसके बाद देखते हैं, वाह पक्षी, वेरी नाइस, इसको भी वहां रखते हैं। और इधर देखो कीबोर्ड फोन। वाह ओके, और ये देखो ट्रक। ओके, इसको भी वहां पर रखते हैं। और चलो चलो आगे चलो, और देखते हैं। वाह, ये देखो बांस, हमें बांस मिला, बहुत शानदार है ये। ओके, और चलो आगे चलो। इधर देखो, अरे नो नो नो, हेलीकॉप्टर पानी में गिर गया। अरे क्लीन करते हैं। और आप लोग जल्दी इस चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो, सब्सक्राइब करो। ओके ओके ओके, तो चलो आगे चलते हैं। वाओ, ये देखो कैट। तो चलो इसको ऑन करते हैं। ये देखो स्विच। वाओ, ये तो डांस करेगा। लाइट भी जल रहा है, तो इसको हम वहां पर रखेंगे, बाद में डांस करा कर देखेंगे, ठीक है। और ये देखो इधर कुछ भी हो सकता है। किचन की सारा सामान इधर देख सकते हो, गैस से लेकर, ये देखो चम्मच भी है। ओके, तो ये सब रखो, ये हमारा नहीं है, ये चलो। वाह, ये देखो। ओके, इसको हेल्प करेंगे। नीचे स्पाइडरमैन को नीचे लमाएंगे, इसके साथ एक गन भी है, ऑन करो। वाह, ये देखो। ओके, तो इसको भी वहां पर रखते हैं, और इसको रखो। और चलो कुछ एक्स्ट्रा टॉयज कलेक्ट करते हैं। ये देखो हाउस, ताला भी है। ओके, इसको, वाओ, अरे ये देखो बाइक। ओके, इसको निकालते हैं। वाओ, ओहो, वेरी नाइस। और इसको नमाओ घर को, और इसको खोलो। ओ वाओ, ओ ये देखो खुल गया। ओके, तो इसको हम फिर से लगा देंगे। वाओ, वेरी नाइस। ओके, और नो, ये कुछ नहीं है। वाओ, सीएनजी ऑटो रिक्शा। ओके, तो इसको चलो ओपन करो। और ये देखो, ओ नो नो नो, हो सारा गिर गया। तो चलो इसको वहां पर रखते हैं, और इसको लगाओ। उसके बाद इसको, अरे ऐसे। वाओ, सीएनजी ऑटो रिक्शा, ये देखो। ओके, और ऊपर देखो कुछ है क्या। अरे ये क्या, ये तो बच्चों के लिए बहुत अच्छा खिलौना है। ये देखो, वाह साउंड देखो इसका, बहुत शानदार है। ओके, और इधर देखो ढोल बजाएंगे अभी हम। आप लोग सब्सक्राइब करो, और हम ढोल बजाएंगे, सब्सक्राइब करो। ओके ओके, और इधर देखो सारा रख दिया मैंने। वाह, ये कौन है। ओके, इसको निकालो, डोरेमोन के साथ रहता है। और ढोल भी बजाओ, ढोल लगाओ पहले यहाँ पर, और चाबी दो। वाह, ये देखो फिर से चाबी देते हैं। अरे ये तो बहुत अच्छे से ढोल बजा रहा है। और देखो लास्ट में, एंड में हमारे को एक बेबी मिल गया। ओके, बेबी को देखो, ओही गिर गया। तो चलो बेबी को अनबॉक्स करते हैं, और आप लोग जल्दी सब्सक्राइब करो। इधर देखो, अरे तो चलो बेबी को निकालते हैं, और इसको खाना खिलाते हैं। ये देखो, वाह वो। ओके ओके, तो चलो इधर देखो बेबी। अरे वाह, गाइस सब्सक्राइब करो, और इस वीडियो को जल्दी लाइक करो। आप अपने फ्रेंड के साथ जल्दी शेयर कर दो, ठीक है। सब्सक्राइब, बाय।